वालेकुम भाई, ये है किया का बम्पर। किया स्पोर्टिंग का बम्पर जाती नहीं है है भाई, किया स्पोर्टिंग बा नहीं है। तेरे को क्या पता, तू सिर्फ बम्पर का काम करता है। हम काम देते हैं बस आगे से बोलता है तू। ये भाई किया का बम्पर है, अभी हम रिपेयरिंग कर रहे हैं। ये भाई रिपेयरिंग कर रहा है। ये भाई माशाल्लाह बहुत अच्छा काम करता है, माशाल्लाह से बहुत मेहनती है हमारा भाई। अभी ये काम कर रहा है भाई, ये अभी उतारा है हमने अभी। और किया डेंटिंग के लिए गई हुई है, आए तो आपको उसका भी रिव्यू कराएंगे इंशाल्लाह।